अच्छा, दूध की फैक्ट्री में तो ब्लास्ट होने वाला है, मुश्किल तो होगी ही ना। दोनों ड्रम पूरी बेस में बज रहे हैं और मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कि किसी ने भी इसकी शक्ल की तरफ ध्यान नहीं दिया होगा, सभी का ध्यान कहीं और ही था। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा। ये बिजली गिरी तो तुम्हीं पे गिरेगी। तेरे जैसी बिजली तो चाहे 1000 बार गिर जाए कोई टेंशन नहीं है। शाबाश बेटा। क्या जमाना आ गया है, लाल मिर्ची जैसी लड़की जलेबी की बात कर रही है। अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो।